राम गुरु श्रुति सम्मत धर्म फल पायो बिनहि कलेश। हठ बस सब संकट सही गालब न होस नरेश। लखन श्री रामचंद्र की जय। गुरु और वेद के द्वारा सम्मत धर्म का फल तुम्हें बिना ही क्लेश के मिल जाता है, किंतु हटके बस होकर गालब मुनि और राजा नहुष आदि सबने कष्ट ही सहे हैं। श्री राम मैं पुनि कर प्रवान पितो बानी बेगी फिर अब सुन सन मुख सयानी। दिवस जात नहीं लागहिं बारा सुंदरी सिख बनु सुनहु हमारा। हे सुमुख हे सयानी सुनो, मैं भी पिता के वचन को सत्य करके शीघ्र ही लौटूंगा, दिन जाते देर नहीं लगेगी। हे सुंदरी हमारी यह सीख सुनो। जो हट करहु प्रेम बस बामा तो तुम दुख पाबहु परिणामा। कानन कठिन भयंकर भारी घोर घाम में बार बयारी। हे बामा यदि प्रेम बस हट करोगी तो तुम परिणाम में दुख पाओगी। वन बड़ा कठिन और भयानक है, वहाँ की धूप जाड़ा वर्षा और हवा सभी बड़े भयानक हैं। श्री राम कुश कंटक मग का कर नाना चलब पया दही बिनु पद त्राना। चरण कमल मृद मांजो तुम्हारे मार गया गम भूम धर भारी। रास्ते में कुश कांटे और बहुत से कंकड़ हैं, उन पर बिना जूते के पैदल ही चलना होगा। तुम्हारे चरण कमल कोमल और सुंदर हैं और रास्ते में बड़े बड़े दुर्गम पर्वत हैं। श्री राम कंदर खूह नदी नद नारे अगम अगाध न जाहि निहारे। भालु बाघ ब्रक के हरी नागा करही नाद सुन धीरज भागा। पर्वतों की गुफाएं खूह नदियां और नाले ऐसे अगम और गहरे हैं कि उनको उनकी ओर देखा तक नहीं जाता। रीछ बाघ भेड़िए सिंह और हाथी ऐसे शब्द करते हैं कि उन्हें सुनकर धीरज भाग जाता है। सिरम भूम शयन बल कल बसन आसन कंद फल मूल ते की सदा सब दिन मिलही सब ये समय अनुकूल। लखन श्री रामचंद्र की जय। जमीन पर सोना पेड़ों की छाल के वस्त्र पहनना और कंद मूल फल किया का भोजन करना होगा और वे भी क्या सदा सब दिन मिलेंगे। सब कुछ अपने अपने समय के अनुकूल ही मिल सकेगा। श्री राम नर आहार नर आहार रजनी चरे चरे ही कपट बीस विधि कोट के करही। लागई अति पहाड़ कर पानी विपिन विपति नहीं जाए बखानी। मनुष्यों को खाने वाले निशाचर फिरते रहते हैं, वे करोड़ों प्रकार के कपट रूप धारण कर लेते हैं। पहाड़ का पानी बहुत ही लगता है, वन की विपत्ति बखानी नहीं जा सकती। श्री राम ब्याल कराल बेहग बन घोरा निश्चर ने कर नारी नर चूरा। डर पही धीर गान सुध आए मृग लोचन तुम भीर सुभाए। वन में भीषण सर्प भयानक पक्षी और इस स्त्री पुरुषों को चुराने वाले राक्षस के झुंड रहते हैं। वन की याद आने मात्र से ही धीर पुरुष भी डर जाते हैं। फिर हे मृगलोचनी तुम तो स्वभाव से ही डरपोक हो। श्री राम
हंस गवनि तम नहीं बन जोगू सुनि अप जस मोहि दे अहीं लोगु मानस सलल सुधा प्रतिपाली जियई कि लवन पयोरि मराली। हे हंस गवनी तुम बन के योग्य नहीं हो, तुम्हारे बन जाने की बात सुनकर लोग मुझे अपयश देंगे। मान सरोवर के अमृत के समान जल से पाली हुई हंसनी कहीं खारे समुद्र में जा सकती है। श्रीराम नवरसाल बन बेहर नसीला शोक की कोकल बेपन करीला रहु भवन अस हृदय बेचारी चंद बदन दुख कानन भारी। नमीन आम के वन में विहार करने वाले कोयल क्या करीले करील के जंगल में शोभा पाती है। हे चंद्रमुखी हृदय में ऐसा विचार कर तुम घर पर ही रहो, वन में बड़ा कष्ट है। सहज सुहद गुरु स्वाम सुख जो न करहि सिर मानि सो पछताए अघाए और अवश्य अवश्य हो तेना। लखन श्री रामचंद्र की जय। स्वभाविक ही हित चाहने वाले गुरु और स्वामी की सीख को जो सिर पर चढ़ा कर नहीं मानता वह हृदय में भर पेट पछताता है और उसके हित की हानि अवश्य होती है। श्री राम सुनि मृदु बचन मनोहर पिय के लोचन ललित भरे जल सिय के शीतल सिख दाहक भई कैसे चकहिं शरद चंदन से जैसे। प्रीतम के कोमल तथा मनोहर वचन सुनकर सीता जी के सुंदर नेत्र जल से भर गए। श्री रामचंद्र जी की यह शीतल सीख उनको कैसी जलाने वाली हुई जैसे चकवी को शरद ऋतु की चांदनी रात होती है। श्रीराम उतरु नया विकल बैदे ही चाहत तजन चाहत सुच स्वामी सने ही बारे बस रूक बेलोचन बारी धर धीरज और यवन कुमारी। जानकी जी से कुछ उत्तर देते नहीं बनता, वे यह सोचकर व्याकुल हो उठी और मेरे पवित्र और प्रेमी स्वामी मुझे छोड़ जाना चाहते हैं। नेत्रों के जल को जबरदस्ती रोककर वे पृथ्वी की कन्या सीता जी हृदय में धीरज धरकर लागी सास पग कह कर जोरी क्षमा देवे बड़े अभिनय मोरी दीन प्राण पति मोहि सिख सोई जही विधि मोर परम हित होई। सास के पैर लगकर हाथ जोड़कर कहने लगी हे देवी मेरी इस बड़ी भारी ढिठाई को क्षमा कीजिए, मुझे प्राणपति ने वही शिक्षा दी है जिससे मेरा परम हित हो। श्रीराम मैं पुनि समझ दीखे मन माही पिए बेयोग सम दुख जग नाही। परंतु मैंने मन में समझ कर देख लिया कि पति के वियोग के समान जगत में कोई दुख नहीं। श्रीराम प्राण नाथ करुणायतन सुंदर सुखद सुजान तुम बिनु रघुकुल कुमद विदु सुरपुर नरक समान। लखन श्री रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। गुसाई तुलसीदास की जय। सब संतन की जय।